इंडियन पिकॉक, ये हमारे भारत का राष्ट्रीय पक्षी है। दुनिया में सबसे लंबे और घने पंख इंडियन पिकॉक के ही है, जो इन्हें दिखने में और भी ज्यादा खूबसूरत बनाते हैं। वैसे तो मोर पूरी दुनिया में सबसे खूबसूरत पक्षी है, लेकिन ये है मोर की कुछ सबसे खूबसूरत प्रजातियां। ग्रेट ऑगस्ट पिकॉक, ये सबसे सुंदर और यूनिक पिकॉक है, क्योंकि बाकी के मोर जहां अपने पंखों को पीछे की तरफ खोलते हैं, लेकिन ये फीमेल पिकॉक को अट्रैक्ट करने के लिए अपने पंखों को राउंड शेप में आगे की तरफ फैलाते हैं। ऊपर से इनका गोल्डन कलर इन्हें और भी ज्यादा खूबसूरत बनाता है। इस मोर में किसी भी तरह का रंग नहीं है, लेकिन फिर भी ये बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लगता है। दरअसल जेनेटिक म्यूटेशन की वजह से इन्हें सफेद कलर मिल गया, लेकिन ये एल्बिनो नहीं है और ये मोर ज्यादातर भारत में पाए जाते हैं।